अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अज़ीम बेग है और आप देख रहे हैं किचन विद अज़ीम। आज इसमें हम मूंग की दाल की कचौरी बना रहे हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि आपको नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। कचौरी बनाने के लिए 2 कप मैदा लेंगे, उसमें ज़ीरा डालेंगे, नमक डालेंगे और आधा कप तेल डालेंगे। यानी 2 कप मैदे में तकरीबन आधा कप तेल। और उसके बाद इसको अच्छी तरह से मसल करके तेल को जज़्ब करवाने के बाद फिर इसमें पानी डाल के आपने इसको गूंदना है। पानी भी तकरीबन आधा कप के करीब होगा। नरम आटा गूंदना है, ज़्यादा सख्त नहीं गूंदना। ये आटा गूंद के तैयार हो गया है और इसको हम थोड़ी देर के लिए, आधा घंटे के लिए, 15-20 मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे। और इधर हम तैयारी करते हैं अपनी स्टफिंग बनाने की। इसके लिए हमने इसमें वॉक में हमने 1 बड़ा चम्मच तेल डाला है, उसमें ज़ीरा डाल दिया है। ज़ीरा जब थोड़ा कड़कड़ाने लगे तो इसमें कुटा हुआ धनिया जो हमने साफ़ कर लिया था, उसको छिलके निकाल दिए थे, वो हमने डाला है। कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी है सुरख, और लहसुन का पेस्ट। इसमें हमने इस स्टेज पर अब दाल भी शामिल कर दी है। ये दाल को हमने सिर्फ सूखा बनाना है। इसमें नमक डाल दिया है और चॉप की हुई हरी मिर्चें और चॉप किया हुआ पुदीना डाला है। और इस तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हल्के से पानी में हमने इसको पका लिया है। दाल पक गई है और पानी वेपरेट हो गया है और अब ये सूख गई है। और इसी तरह सूखी हुई दाल की हमें ज़रूरत है उसके अंदर डालने के लिए, क्योंकि जो हमने उसके अंदर स्टफिंग तैयार करके स्टफिंग उसके अंदर भरनी है पेड़ों के अंदर, तो वो सूखी हुई दाल होगी तो वो सही तरह से बन सकेगा। ये तो तकरीबन तैयार हो गया है। और इसको हम किसी चीज़ में निकाल लेते हैं ताकि, क्योंकि इसको ठंडा होना भी ज़रूरी है भरने से पहले। जब हम उसमें भरने की कोशिश करेंगे तो गरम तो ये सही नहीं होगा, तो इसलिए इसे ठंडा करने के लिए इसको निकाल लेते हैं और इसे एक साइड पर रख देते हैं। और इस दौरान में हम पेड़े तैयार कर लेते हैं। ये जो हमने आटा रखा था इसको तकरीबन 15-20 मिनट हो गए हैं, सेटल हो गया है। उसकी हम छोटी लोइयाँ बना लेते हैं। ये उसकी लोइयाँ भी तैयार हो गई हैं बन के। तो अब हम इसके अंदर स्टफिंग भरने के लिए इसमें एक अंगूठे से दबा के एक प्याला सा बनाना है और उसमें आपने ये स्टफिंग भर देनी है 1 बड़े चम्मच के बराबर या जितनी आप चाहें। और इसको चारों तरफ से घुमाते हुए और अंदर से दबाते हुए इसको गोल करते हुए इसको पूरा इसका मुंह बंद कर देना है बाहर से लाके, और बकिया हिस्से को निकाल देना है। ख्याल रहे कि ये इसको इतनी अच्छी तरह से बंद करना है कि इसमें कोई सुराख ना रह जाए, अदरवाइज़ इसके अंदर तेल चला जाएगा और कचौरी आपकी ख़राब हो जाएगी। ये हमने तमाम स्टफिंग इसके अंदर बना के तैयार कर ली है। अब इनके अंदर दाल भरी हुई है, इसको हल्के हाथ से दबा के थोड़ा सा बड़ा करना है। वैसे तो सिर्फ हाथ से ही ये बड़ा अच्छा सेट हो जाता है, बन जाता है, लेकिन हमने इसको बेलने से थोड़ा बड़ा कर लिया है। तो वैसे आप सिर्फ अगर हाथ से भी इसको दबा करके थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे तो वो भी काफ़ी है। इसको मोटी होनी चाहिए ताकि तेल में जाएं तो मोटी रहें, ये ज़्यादा बारीक नहीं होनी चाहिए। ये तकरीबन सारी तैयार हो गई हैं और अब ये तलने के लिए तैयार हैं। हम इसको कढ़ाई में तेल डाल लेते हैं, लेकिन तेल को हमने ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बहुत हल्के गर्म तेल के अंदर इनको हमने डालना है और बहुत सुकून से इंतज़ार करना है इनको पकने का। क्योंकि अगर इसको हमने तेज़ तेल में डाल दिया तो ये ऊपर से जल जाएंगी और अंदर से उनके अंदर वो चीज़ नहीं पैदा होगी, वो पक नहीं पाएंगी। तो लिहाजा ये हल्के से तेल में, ये देखें अभी आहिस्ता करके बबल्स आने शुरू हो गए हैं और ये पकनी शुरू हो गई है। तो इसी तरह से ये तकरीबन 4-5 मिनट में ये खुद ब खुद गर्म होने के बाद ये फूल जाएगी और ऊपर भी आ जाएगी। और एक बार फिर आपको याद कराएं कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेल आइकॉन दबाने से नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाता है आपके चैनल के ऊपर ही। और वैसे भी ये फ्री है। तो अब ये देखें ये फूल के ऊपर आ गई हैं और अब हमने थोड़ा सा और इसे पकाना है ताकि ये ब्राउन हो जाए, गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो उसके बाद आप इसको निकाल के और
किसी टिश्यू पेपर के ऊपर रख दें ताकि एक्सेस ऑयल जो है उसका जज्ब हो जाए। और ये चने का, इसके साथ चने की या दाल की तरकारी अगर बना ली जाए तो वो इसके साथ बहुत अच्छी कम्बिनेशन होता है और बहुत अच्छा लगता है इसके साथ खाना इसको। तो इसकी तरकारी हमने यहाँ पर इसलिए नहीं दिखाई है कि वो अलग से हम दूसरी वीडियो में आपको उसकी तरकारी की बनाने की तरकीब जो है वो दे रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला उसको भी आप देख लीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में उसका भी आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।